हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं डीप्रो डीएक्स सिरप के बारे में, जो कि एक ड्राई कफ सिरप है। दोस्तों, इस वीडियो में जानेंगे इसके यूज और डोज, इसके इस्तेमाल करने का सही तरीका क्या है। तो दोस्तों, वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरा देखना। साथ ही चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को एक सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। साथ ही बेल आइकन की घंटे को ज़रूर प्रेस कर दें, जिससे आने वाली नई नई मेडिसिन की जानकारी सबसे पहले आपके चैनल पर पहुँच जाएगी। दोस्तों, बात करें इस सिरप के, तो 100 ml के बॉटल में आता है, जो आपको किसी भी नज़दीकी मेडिकल स्टोर पे से खरीद सकते हैं, जिसकी प्राइस 70 रुपये है। ये 100 ml की बॉटल में आता है। दोस्तों, सबसे पहले बात कर लें इसके कंटेंट्स की। दोस्तों, इसमें डेक्सामेथासोन हाइड्रोब्रोमाइड, फिनेरेलिन एंड क्लोरोफेनामाइन मिलेट मिलाया गया है। दोस्तों, सबसे पहले बात कर लें इसके यूजेस की, तो ये ड्राई कफ सिरप में इसका इस्तेमाल किया जाता है। यदि किसी व्यक्ति को सूखी खांसी है या ठीक नहीं हो रहा सूखी खांसी, ढक ढक की आवाज़ हो रही है, गले में कुछ खराश हो रहा है जैसे, या सांस लेने में दिक्कत हो रही है खांसी की वजह से, या रात को ज़्यादा खांसी आ रही है आपको सोते समय, दिन में तो ऐसे खांसी कम आती है कि रात में ज़्यादा आती है। दोस्तों, तो इन सभी समस्या को ठीक करने के लिए इस सिरप का यूज़ किया जाता है। ये बहुत ही बेस्ट एवं असरदार सिरप है सूखी खांसी के लिए। रात में अगर ज़्यादा खांसी आती है, सांस लेने में दिक्कत होती है एवं खराश जैसी महसूस होती है, तो इस सिरप का यूज किया जाता है। बहुत ही बेस्ट सिरप है दोस्तों, डॉक्टर इसे लेने की सलाह देते हैं। दोस्तों, ये 100 ml की बॉटल में आता है, जिसकी प्राइस 70 रुपये है। ये बहुत ही बेस्ट है, ड्राई कफ सिरप है। दोस्तों, ये बात कर लें इसके डोजेस की कि इसका इस्तेमाल कैसे करें, तो इसे दिन में कम से कम 3 बार इस्तेमाल करें। दोस्तों, बात करें और हो सके तो फिर डॉक्टर सलाह लेकर भी इसका यूज़ कर सकते हैं। वैसे दोस्तों, इसका इस्तेमाल दिन में 3 बार ज़रूर करें, जिससे आपकी समस्या जल्दी ठीक हो जाए। दोस्तों, बात करें इससे कुछ साइड इफ़ेक्ट की, तो वैसे साइड इफ़ेक्ट दिखता नहीं, फिर भी हो सकता है सर में दर्द होना, चक्कर आना, मतली या उल्टी की समस्या, या पेट में कुछ दिक्कत होना। ऐसी अगर समस्या दिखे, कोई भी समस्या दिखे, तो इसका यूज़ तुरंत बंद कर दें और अपने नज़दीकी डॉक्टर से सलाह लें। दोस्तों फ्रेंड्स, आप कोई भी मेडिसिन यूज कर रहे हैं तो एक बार डॉक्टर से सलाह ज़रूर ले लें, क्योंकि बिना डॉक्टर के सलाह से आप कोई भी मेडिसिन का यूज ना करें, इससे आपको नुकसान हो सकता है। तो दोस्तों, वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को एक सब्सक्राइब जरूर कर दें। साथ ही बेल आइकन की घंटे को जरूर प्रेस कर दें, ताकि आने वाले नए नए मेडिसिन की जानकारी रोज़ाना आपको मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। मिलते हैं अपने नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ।